दोस्तों, क्या आपकी भी वॉशिंग मशीन इतनी ज़ोरों से आवाज़ कर रही है? दोस्तों, मैंने अपनी वॉशिंग मशीन को रिलायंस डिजिटल से ख़रीदा है, जो कि अभी वारंटी पीरियड में है। मैंने अपनी कंप्लेन रिलायंस रेस्क्यू में रजिस्टर्ड की थी और नेक्स्ट डे ही इंजीनियर आ गए थे देखने के लिए मेरी मशीन को, जिसके लिए मुझे एक पैसे भी पे करने नहीं पड़े। इंजीनियर ने काफ़ी अच्छे तरीके से मेरी मशीन को चेक किया। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे वीडियो को आप पहली बार देख रहे हैं तो इस रेड बटन पर दबा के हमें सब्सक्राइब कर दे। उन्होंने बताया कि वॉशिंग मशीन के मोटर को प्रोटेक्ट करने के लिए मेटल गार्ड लगा हुआ होता है। जब मशीन का डिलीवरी हो जाता है तब शुरू में मशीन को सेट करने के लिए इंजीनियर आते हैं, तब वो उस वक्त मेटल गार्ड को हटा देते हैं, पर हमारे यहाँ जो आए थे उन्होंने नहीं हटाया था। अभी कुछ दिन पहले हमने अपनी वॉशिंग मशीन को टेम्पोरली शिफ्ट किया था, तब शायद उसी दौरान मेटल गार्ड हिल गया था और मोटर से टच हो गया था। उसी कारणवश मशीन इतना आवाज़ करने लगी थी। फिर उन्होंने उसे हटा दिया और अब मशीन जैसे पहले आवाज़ करती थी बिल्कुल वैसे ही आवाज़ कर रही है। यही है वो मोटर गार्ड जिसने हमें परेशान कर दिया था। अच्छी लगी वीडियो तो ज़रूर लाइक करें।